अल्लाह इज़्ज़त ने इंसान को जगह इज़्ज़त से नवाजा मर्तबा और मकाम अता किया इसी जगह पर एक चीज़ है कि जब रब ताला हमें नवाजता है जब रब ताला हमें इज़्ज़त का मकाम अता फरमाता है तो इस दौरान कोई ऐसी ग़लती कोई छोटी सी गलती जिससे हमारा वो मकाम वो मर्तबा और वो रब तला की तरफ से दी हुई दौलत वो रब तला की नाराज़गी का बास बन जाती है एक छोटी सी ग़लती तो जहाँ हम अपने स्टेटस के बारे में सोचते हैं जहाँ हम मालो दौलत के बारे में सोचते गए अपना मकाम और मरतबा के बारे में सोचते गए यहाँ पर सिर्फ ये, ये ये लेवल रख लेना कि सिर्फ यहाँ तक मैंने रहना है इसे थोड़ा आगे जाना है थोड़ा आगे सोचना है वो ये कि यार रब ताला ने मुझे ये मकाम और ये मरतबा अता किया किस लिए अयाशी कि करने के लिए क्या रबा ने मुझे मालो दौलत अता किया किस लिए गलत कामों में उड़ाने के लिए नहीं बल्कि रब तला फरमाता है कि मैं बंदे को माल देकर भी आजमाता हूँ और उससे माल लेकर भी आजमाता हूँ मैं बंदों को सेहत देकर भी आजमाता हूँ और मैं उनको बीमार करके भी आजमाता हूँ मैं उनको सुख देकर भी आजमाता हूँ मैं उनको दुख देकर भी आजमाता हूँ फिर मैं देखता हूँ कि कौन सा बंदा गया जो सबर करता है जो शुक्र करता है वाला नबुलवनकुम बिश इम मिनल खौफ जो व मिनल बिनल वल अनफुस वुरान मजीद में रबाल फरमाता है कि मैं अपने बंदों को आजमाता हूँ डर से माल के नुकसान से जान के नुकसान से खाने पीने के नुकसान से दुख सुख के नुकसान से मैं अपने बंदे को आजमाता हूँ मैं देखता हूँ कि मेरे बंदे का मेरे साथ राबता कितना पक्का है मेरे बंदे का मेरे ऊपर तवक्कल कितना है सिर्फ एक छोटी सी बात है जिस रब ने हमें सेहत दी है तो हम बड़े खुश हो गए उसकी मंशा थी उसकी चाहत थी उसकी मर्जी थी हमें सुख मिल गया वही रब अगर हमें दुख देता है तो फिर परेशानी किस बात की है सुख देने वाला भी वही रब था दुख देने वाला भी वही रब है फिर रब ताला फरमाता है कि अगर कोई बंदा परेशानी में मुसीबत में दुख दर्द में तकलीफ में माल के नुकसान में अगर सबर करता है शुक्र करता है रोना नहीं परेशान नहीं होना हर एक को दुखड़े नहीं सुनाना ये दुखड़े हर एक को नहीं सुनाए जाते हर एक के सामने अपना दर्द दिल बयान नहीं किया जाता मेरी दास्तान हसरत वो सुना सुना के रोए मेरे आजमाने वाले मुझे आजमा के रोए कोई ऐसा अहले दिल हो कि फसाना मोहब्बत मैं उसे सुना के रो वो मुझे सुना के रोए तो हर किसी के सामने दिल का हाल बयान करना भी अच्छा नहीं हर किसी के सामने अपने दिल की कैफियात को बयान कर देना भी अच्छा नहीं कोई बंदा होता है जिसके सामने ये हालात ये कैफियात बयान की जाती है। हरे के सामने दुखड़े नहीं रोए जाते तमाशा बन जाता है तो कोई कोई एक बंदा होता है जो हम ढूंढते हैं कि यार इसको हम अपने दिल की बात सुनाएं दुखड़े सुनाएं रिएक्शन अच्छा होना चाहिए जब हम किसी को बात करते हैं तो पहले हम क्या कहते हैं कि यार मैं तुझे बात बताने लगाऊँ आगे ना किसी को बताए यार मैं बड़ी ना तेरे ऊपर एतवार करके तुझे ये दिल की बात बता रहा हूँ आगे ना किसी को बताना लेकिन इंसान है वो निकल जाती है बात लेकिन रब तला की ज़ात ऐसी जात है इसके साथ कोई गंगा भी आके गुफ्तगु करता गया कोई पागल भी आके गुफ्तु करता गया तो रब तला की ज़ात की तरफ से उसको बराबर बराबर जवाब मिलता है और यहाँ पर हर बंदे की सुनी जाती है दुख दर्द इधर बयान किए जाए फिर रब तला फरमाता है कि जो बंदा मेरी आजमाइश जो मैंने उस पर की उस पर साबित कदम रहा उसने कोई गिला शिकवा नहीं किया वो रोया नहीं उसने लोगों के सामने जाकर हाथ नहीं फैलाया अगर वो उस पर साबित कदम रहा और शुक्र अदा करता रहा रब तला तेरा शुक्र गए तूने माल दिया फिर भी तेरा शुक्र है तु ले लिया फिर भी तेरा शुक्र है माल मिल जाए तो शुक्र अदा करें माल ना मिले तो सबर करें फिर रब तला फरमाता है कि जो बंदा ऐसा करे कि माल के होने पर शुक्र अदा करे और जब माल ना हो तो सबर करे रब तला फरमाता है कि ऐसे बंदे के साथ रब तला बजाते खुद होता है इन मास विन अल्लाह तला फरमाता है कि जो बंदा मुश्किल हालात में सब्र करता गया जो बंदा मुश्किल हालात में शिक्र करता गया और रब तला पर भरोसा रख के ज़िंदगी गुजारता है शुक्र अदा करता है बारी तला तेरा शुक्र है तूने माल से नवाजा था तब भी तेरा शिक्र गया तूने माल लेकर भी आजमाया तब भी तेरा शुक्र है हर हाल में जो बंदा रब का शुक्र अदा करता है वो कभी भी परेशान नहीं होता वो कभी मायूस नहीं होता उसकी जहनी हालत कभी ख़राब नहीं होती